खांसी ने परेशान कर रखा है, दवाइयां काम नहीं कर रही। सिर्फ एक आयुर्वेदिक नुस्खा जो तुरंत आराम देगा, बिना साइड इफेक्ट और पूरी तरह नेचुरल। 1 चम्मच शहद में चुटकी भर अदरक का रस मिलाएं। दिन में 2 बार लें। खांसी, गला दर्द और बलगम, तीनों में तुरंत राहत। आयुर्वेद का ये नुस्खा है सदियों पुराना और बेहद असरदार। ऐसे और आसान इलाज चाहिए, सब्सक्राइब कीजिए आयुर्वेदिक स्वास्थ्य, जहां हर बीमारी का समाधान है प्राकृतिक तरीके से।